मैं रोहिणी रविंद्र नायर हूँ मैं गुजरात बायोटेक यूनिवर्सिटी में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ और अभी हमें जो है गेट फाउंडेशन की तरफ से एक ग्रांट मिला है जो कि मिनोरेजिया या हैवी मैंसुरल ब्लीडिंग पर है ये जो है वुमन या जो यंग वुमन और या तो 40 इयर्स ऑफ अबव एज के वुमन में मोस्टली होता है मतलब कुछ सेट सब सबसेट ऑफ वुमन जिनमें जो है ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होने लगती है जिनके वजह से उनको थकान या एनीमिया के कॉजेस होते हैं और इससे उनकी प्रोडक्टिविटी जो कि काफ़ी डिक्रीज हो जाती है क्योंकि ये जो वुमन है इसके बहुत सारे कॉजेज हैं जैसे कि या तो फाइब्रॉयड के वजह से हो सकता है या एडीनोमाइसिस के वजह से या तो एज ए है जिसके बारे में कोई जानकारी नहीं है तो हमारे प्रोजेक्ट में हम ये जानना चाहते हैं कि इसका आखिरकार मोलिकुलर मैकेनिज्म क्या है हमारे लैब में यूजुअली हम सिंगल सेल टेक्नोलॉजी आरएनए सीक्वेंसिंग टेक्नोलॉजी यूज कर रहे हैं जिससे कि हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये सबसेट ऑफ पेशेंट में क्या डिफरेंसेस है अगर एक बार हमें इसके बारे में पता चल गया तो गेट फाउंडेशन के प्रोजेक्ट इसको एफोर्डेबल बनाने के लिए हमें सहायक देगा हूँ मेघावी रावल पी स्टूडेंट हूँ આ પ્રોજેક્ટ હેવી મેન્સ્ટ્રલ બ્લીડિંગ અને ભારે માસિક સ્ત્રાવ પર આધારિત છે આ પ્રોજેક્ટનું નેતૃત્વ ડોક્ટર રોહિની નાયર અને ડોક્ટર રોહિના અગ્રવાલ કરી રહ્યા છે આ પ્રોજેક્ટ હેવી મેન્સ્ટ્રલ બ્લીડિંગ પર આધારિત છે હેવી મન્સ્ટ્રલ બ્લીડિંગ અને ભારે માસિક સ્ત્રાવમાં મહિલાઓને થકાન એનિમિયા જેવી પરિસ્થિતિ સર્જાય છે આ પ્રોજેક્ટનો ઉદ્દેશ્ય છે કે મહિલાઓ માટે મહિલાઓ માટે થેરાપ્યુટિક ડાયગ્નોસ્ટિક ટેકનિક્સ ગોતવા જેમાં આપણે બાયો માર્કર્સને વધુ ગોતીશું આ પ્રોજેક્ટને ગેટ્સ ફાઉન્ડેશન દ્વારા ફંડિંગ મળેલું છે જેમાં એક પોઈન્ટ ત્રણ કરોડની ગ્રાન્ટ મળેલી છે થેન્ક યુ